वाइट स्वेट आइटम फ्रेंड्स बहुत अच्छा था, बहुत ही अर्दी, और जो सेमी वेट हुआ था वो तो और भी ज़्यादा अर्दी था। इतना सॉफ्ट, आपको साउंड तो नहीं आया होगा लेकिन मुझे उसका जो अर्दीनेस था बहुत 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 अच्छा लगा, इसीलिए मैं उसको भर भर के माउथ फुल वाइट खाई हूँ और मुझे बहुत सेटिस्फेक्शन मिला। अब शुरू करते हैं ब्लैक। मैंने आपको पहले बताया था कि आज मेरी वीडियो स्वेलो नहीं रहेगी, ओनली क्रंची करूँगी मैं, क्योंकि मेरा क्रंच और माउथ फुल खाने का मन है, पर सॉफ्ट और क्रंची दोनों ले रखा है मैंने। अब देखते हैं ब्लैक का क्या कंडीशन है। प्योर सीमेंट, पूरा सीमेंट चाहिए। एकदम सॉफ्ट। हेलो फ्रेंड्स, तो हो गया मेरा क्रंच डन। और आपने देखा कि मैंने 3 स्लेट आइटम का क्रंच किया और मुझे बहुत ही सेटिस्फेक्शन, बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सेशन भी मिला। मैं आपको इसका टेक्सचर बताती हूँ कि मुझे इन तीनों में सबसे बेटर क्या लगा।
सबसे पहले तो मुझे वाइट वाला सेमी वेट बहुत अच्छा लगा, बहुत अर्दी। और मुझे खुद भी भरोसा नहीं हो रहा है कि ये रेड, जिसे मैं खाती भी नहीं, बहुत रेयर केस में इसका क्रंच करती हूँ, आज वो मुझे इतना अर्दी लग रहा था। और खासकर जो लास्ट में मैंने पेंसिल खाई, पतली सी दिखाया था ना मैंने आपको, वो पेंसिल जब मैंने क्रंच की, क्योंकि सारे आइटम मैंने सेमी वेट कर रखे थे सिवाय वाइट के। वाइट में हाफ वेट था, हाफ ड्राई था, और दोनों मैंने पानी में डिप करके निकाल रखा था। तो ये रेड वाला स्वाद तो मैं क्या ही बताऊं। आज पहली बार मुझे इसका ऐसा टेस्ट मिला कि जैसे पहली चीज़ तो एकदम सॉफ्ट, दूसरा इतना अर्दी, जैसे बारिश की पहली बूंद धरती पर पड़ती है और मिट्टी की खुशबू आती है, वैसा ही टेक्सचर। मेरा बहुत मन था कि मैं स्वेलो कर जाऊं, लेकिन अब मैंने स्वेलो बहुत कम कर दिया है, देख ही रहे होंगे आप। और इसी वजह से मैंने स्वेलो नहीं किया, क्योंकि मुझे इतना सारा आइटम लेके खाना था और अपने क्रेविंग को दूर करना था, तो मैं इतनी सारी चीज़ों का स्वेलो नहीं कर सकती। इसलिए मैंने रियल में बहुत सेटिस्फेक्शन मिला मुझे। ब्लैक मुझे ना पहले कभी पसंद था, ना आज पसंद है। हाँ, इतना ज़रूर कहूँगी कि जो लोग सीमेंट का फ्लेवर, सीमेंट की स्मेल पसंद करते हैं, उन्हें ब्लैक बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि वो अगर वो डीप ब्लैक है या ग्रे भी है तो वो टोटली स्मेल देता है सीमेंट की। जैसे सीमेंट घर बनता है और सीमेंट में मजदूर वगैरह पानी डालते हैं, तो जो खुशबू आती है पूरी स्मेल इसमें रहती है। इसकी खुशबू, मुझे सिर्फ खुशबू पसंद है, इसका टेस्ट नहीं पसंद। इसे जब चबाती हूँ तो इसका जो महक आती है अंदर से, वो मुझे बहुत अच्छी लगती है ब्लैक की। बाकी उसका टेस्ट मुझे नहीं अच्छा लगता। वाइट मुझे पसंद था, लेकिन आज सच बताऊँ तो जिस तरह से रेड ने परफॉर्मेंस दिखाई है, उसके अकॉर्डिंग तो मैं आज फर्स्ट टाइम रेड की फ़ैन हो गई हूँ। पूरा अर्दीनेस, पूरा मिट्टी जैसा फ्लेवर, बहुत कंट्रोल किया मैंने। इसमें स्वेलो नहीं कर पाई, नहीं तो वीडियो लॉन्ग होनी थी, तो मुझे स्वेलो करना भी नहीं था। अगर शॉर्ट वीडियो बनाती तो आपको ना अच्छा लगता, इसलिए मैंने आज सारे आइटम लेके बैठी हुई और खुद भी सेटिस्फाइड हुई, आपको भी सेटिस्फैक्शन मिले, ऐसा मेरा प्रयास रहा। तो ओके फ्रेंड्स, जैसा वीडियो लगा हो आपको बताइएगा और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा। मैं बार बार आपसे कहती हूँ कि बिना आपके सपोर्ट के, बिना आपके सहयोग के मैं क्या, कोई भी यूट्यूबर आगे नहीं बढ़ सकता। मैं तो अभी स्टार्ट की हूँ, बहुत बड़े यूट्यूबर भी ऐसे हैं जिन्होंने मुकाम हासिल कर लिया जो वो करना चाहते थे। मैं भी कुछ करना चाहती हूँ किसी भी माध्यम से। तो आई होप आप मेरी मना स्थिति जिसे कहते हैं, मेरी फीलिंग्स, उसको समझ रहे होंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड, मुझे सपोर्ट कीजिए, मुझे आगे बढ़ाने में मेरी मदद कीजिए और मुझे गाइडलाइन भी कीजिए। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। साउंड परफेक्ट नहीं आया होगा, उसके लिए मैं दिल से माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन मैं यही कहूँगी कि आज का क्रंच मुझे इन दिनों में सबसे बेटर लगा, मुझे, जबकि स्वेलो ना करके ही मुझे फुल सेटिस्फैक्शन मिला। ओके फ्रेंड्स, बाय।